बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम खुर्शीद अहमद शाह। आप देख रहे हैं खुर्शीद अहमद शाह चैनल। दोस्तों, जो हमारे चैनल पर न्यू है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों, अक्सर इस तरह होता है, आप किसी भी शॉप पे जाते हैं, वहाँ पे जाके उनको कहते हैं कि हमें जो है एयरपोर्ट्स दिखाएं जो कि अच्छी कंपनी की हों। जिस तरह जो है i7 आया हुआ है, i10 आया हुआ है, i12 आया हुआ है, इस तरह बहुत सारे जो हैं आईफोन के मॉडल आए हुए हैं, लेकिन कॉपी होते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ, ऐसे ट्विंस के बारे में बताने वाला हूँ जिसको आप यूज़ करेंगे आपको खुद ही मालूम होगा कि ये कितनी बेहतरीन चीज़ है। तो उससे पहले जो है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ वाले बेल आइकन को दबा लें। मैं आपको उसकी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा, उसकी प्राइस बताऊंगा। उसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप कहां से वो चीज़ ले सकते हैं और कितनी बैटरी टाइमिंग है, उसमें कितनी जो है बैटरी लगाई गई है और कितने घंटों आपने चार्ज करना है। यह मुकम्मल मालूमात जो है आपको इस वीडियो में मिलेगी। और हमारे चैनल पर जो है टेक के लिहाज से, अनबॉक्सिंग के लिहाज से हर एक वीडियो जो है अपलोड होगी। तो दोस्तों आइए चलते हैं हम वीडियो की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले आपने जो है इसको देख लेना है, इसका बुक्स देख लेना है, इसकी कंपनी सबसे पहले देख लेनी है। आपको बहुत सारी कंपनी जो है मार्केट में मिल जाएंगी जो कि फेक होती हैं। सबसे पहले आपने इसकी कंपनी नोट करनी है, उसके बाद जो है आपने इसका मॉडल नोट करना है। तो दोस्तों, इसमें और कौन कौन सी खूबी है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें सबसे बड़ी खूबी ये है कि इसमें वायरलेस जो ब्लूटूथ लगाया गया है V5.0 लगाया गया है, जो कि बड़े बड़े फ़ोनों में लगाया जाता है। दूसरी बात दोस्तों इसमें यह है कि HD वॉइस है। HD वॉइस का मतलब ये है कि बिल्कुल सफ़ा जो है आपकी वॉइस जाएगी भी सही और आएगी भी सही। तीसरे नंबर पर दोस्तों आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि इसमें रिलेशन जो है यहाँ पे 8 घंटे ऑडियो जो रिलेशन है वो भी बहुत अच्छी है। और यहाँ पे नीचे जो सबसे बड़ी खूबी की बात दोस्तों ये है कि इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर लगाया गया है, जो कि आप ऐसे क्लिक करेंगे तो आपका सॉन्ग लगाया हुआ है या जो भी चीज़ लगाई हुई है वो तब्दील हो जाएगी। और इसकी बैटरी टाइमिंग की बात करें तो दोस्तों वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले आप इसके फ्यूचर भी यहाँ पे देख लें। इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट और बहुत अच्छी मुझे चीज़ लगी है कि अगर आपका यानी कि आपने इसको ऑन किया है, ऑन करने के बाद आप भूल गए हैं तो ये 5 मिनट बाद खुद ब खुद जो है ऑफ हो जाएगी। और हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और मैं आपको ये चीज़ दिखाऊंगा कि ये कितनी खूबसूरत तरीके से बनाई गई है और ये ओरिजिनल चीज़ है और आपको कहाँ से मिल सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले हम जो है इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और मैं आपको ये सारी चीज़ें दिखा देता हूँ। अगर आप इस चीज़ के शौकीन हैं तो आपको इससे अच्छी कंपनी कहीं से भी नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर ये वीडियो न्यू देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ वाले बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि इस तरह की वीडियो जो है आपको मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, मज़ीद अगर आप चाहते हैं कि हम किसी भी तरह की कोई भी वीडियो बनाएं तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना है, ताकि हम उस चीज़ को ख़रीदेंगे। ख़रीदने के बाद जो है हम उस पर वीडियो बनाएंगे ताकि आप लोगों को मैं दिखा सकूँ, अच्छी चीज़ का तारुफ करा सकूँ कि भी अच्छी चीज़ कौन सी है। तो दोस्तों, ये थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना होगा। बस ये बुक्स ओपन हो गए हैं और इसमें और कौन कौन सी खूबी है वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। कि इसमें जो सबसे अच्छी बात मुझे लगी है वो भी मैं आपको बताता हूँ, जिससे जो है जिसको सुनते ही आप कहेंगे कि वाकई में आपको ये वाली ले लेनी चाहिए। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, ये आपके सामने ही है और हम इसको ऑन भी करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसका जो है सेंसर लगाया गया है। यहाँ पे ऐसे ही आपने क्लिक करना है तो आपकी कॉल जो है ऑटोमेटिक जो है यस हो जाएगी। और उसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आईफोन वाला जो है इसमें जैक लगाया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। 10 से 20 मिनट के अंदर अंदर इसको फुल कर देगा। और ये दो चीज़ें हैं, ये चीज़ बनाई गई है जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप इसकी कॉपी लें तो मार्केट में आपको 700-800 रुपए की इसकी कॉपी भी मिल जाती है, 1500 की भी मिल जाती है, लेकिन वो फेक होती है, वो ओरिजिनल नहीं होती। ये मैं आपको बता देता हूँ कि 100% ओरिजिनल चीज़ है। आपको दराज से भी मिल जाएगी, उसके अलावा काफ़ी सारी वेबसाइट से मिल जाएगी। लेकिन आप कोशिश करें कि आप किसी शॉप से लें। अगर शॉप से नहीं ले सकते तो आप दराज से ले सकते हैं। इसकी प्राइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ। मार्केट में जो इसकी प्राइस चल रही है वो 2200 रुपये इसकी प्राइस चल रही है। और अगर आप ऑनलाइन लेंगे तो आपको ये 3000 की भी मिल सकती है, 2500 की भी मिल सकती है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि हमारी ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी।
अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना है, अगर चैनल पे नहीं हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों आई एम खुर्शीद अहमद शाह, आप देख रहे हैं खुर्शीद अहमद शाह चैनल। दोस्तों अल्लाह हाफिज़।